क्या हो गया, एक आदमी की शरीर बैलून की तरह फूल जाए तो क्या वो मर जाएगा? तो असल में एक ऐसा घटना मेक्सिको में हुआ था जहां स्टीवन मैककॉर्मिक नाम का एक ट्रक ड्राइवर अपनी ड्यूटी के दौरान ट्रक की ब्रेक सिस्टम पर मौजूद हाई प्रेशर एयर वाल्व पर गिर गया, जिसकी वजह से उसका शरीर अचानक से बैलून की तरह फूलने लगा। मौके पर मौजूद लोगों उसे जल्दी हॉस्पिटल पहुंचाया। ये अनोखी केस देखकर डॉक्टर्स भी सन्न रह गया। हाई प्रेशर एयर स्टीव की मसल से फैक्ट टिश्यू को अलग कर दिया, जो कि उसका स्टमक, चेस्ट, लंग्स आइस में जम गया था, जिसकी वजह से उसको सांस लेने में तकलीफ हो रहा था। तो डॉक्टर्स ने एक ट्यूब उसका लंग्स पर डालकर उसका ब्रीथिंग इश्यू को सुलझाया और 3 दिन लगातार फाटे छोड़ने के बाद जितने भी एयर उसका बॉडी पर मौजूद था वो सब बाहर निकल गया और स्टीव का तबीयत पूरी तरह से सुधर गया।